बस छोड़ दो यार, रिलैक्स। कूल, आगे जाना उनके बाद जा सकते हो आप। बस बस रिलैक्स रिलैक्स और रिलैक्स नहीं करना है यार, जवान हो आप तो भी। हो गया, ठंड लग रही है, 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 ठंड लग रही है। आ जाओ। आप ज़्यादा ठंड लगेगी ब्रो, ऊपर तो हवा चल रही है। यहाँ बैठो, यहाँ बैठो, यहाँ अब धूप आएगी ना अच्छे से, इसीलिए